नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं। स्वागत है आप सभी का बेस्ट हेल्थ टिप्स चैनल में। मैं एमडी खुर्शीद आलम आज फिर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को सर्दी खांसी दूर करने का बहुत ही अच्छा दवाई का नाम बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों मेरा वीडियो आप पूरा देखें तभी आपको सही से समझ में आएगा। दोस्तों, अभी तक मेरा चैनल बेस्ट हेल्थ टिप्स चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल का बटन है उसे भी दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो मेरा आपका आसानी से मिल सके और सबसे पहले मिले। दोस्तों, चलिए आपको मैं दवाई का नाम बताता हूँ। जैसे सर्दी खांसी हो या सूखा खांसी हो या गीला खांसी हो, किसी तरह का भी खांसी हो तो आप जो है किसी भी मेडिकल स्टोर से ये जो देख रहे हैं ग्रिल कंटस, जी हाँ दोस्तों, ग्रिल कंटस सिरप ले लीजिए एक, और उसके साथ में आपको ये जो कलेभाम 625 mg का जो टेबलेट दिखाई दे रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, ये भी ले लीजिए। आपको ये कलेबम जो टेबलेट देख रहे हैं 625 mg का, एक टेबलेट सुबह खा लीजिए नाश्ता करके। और ये जो सिरप देख रहे हैं ग्रिल कंटस, जी हाँ दोस्तों, ये आप सुबह शाम खाइए और 10 ml दवाई खाइए। जैसे ये 10 ml मात्रा सुबह शाम खाइए खाना खाने के बाद। आप ऐसे 5 दिन खाइए, आपका सर्दी खांसी पूर्ण रूप से छूट जाएगा। और दवाई रेगुलर चलते रहने दीजिए 10 दिन तक। जैसे ये टेबलेट है 10 दिन तक चलते रहने दीजिए और जब तक ये सिरप खत्म ना हो जाए पूरा खा के खत्म कीजिए ताकि बेकार ना जाए। आपका सर्दी खांसी जो है बहुत अच्छा से छूट जाएगा। जी हाँ दोस्तों ये दवाई आप गर्भवती महिला को भी खिला सकते हैं, लेकिन सलाह लेने के बाद, किसी भी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद। जी हाँ दोस्तों ये दवाई आपको 15 साल से अधिक की आयु के व्यक्ति को खिलाना है। जी हाँ दोस्तों कुछ परहेज करना होगा, जैसे कि केला, दही, कोई भी फ्रिज का सामान आपको नहीं खिलाना है, चावल भी कम खाना है। और आप ऐसा कीजिए, आपका खांसी सर्दी खांसी जो है पूर्ण रूप से छूट जाएगा। जी हाँ दोस्तों अगर कोई भी और जानकारी सुझाव लेनी हो तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको पूर्ण रूप से मदद करेंगे। जी हाँ दोस्तों, कोई भी आप लंबे बीमारी से परेशान हैं तो आप हमें फॉलो कीजिए। आपको हम दवाई का नाम बताएंगे, चाहे वो आयुर्वेदिक हो या एलोपैथिक हो, आपको हम बताएंगे। आपका बीमारी छुड़ाने में हम 100% मदद करेंगे। जी हाँ दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।